नमस्कार, इंडिया न्यूज देख रहे हैं आप। आपके साथ मैं अभिषेक पांडे और इस बुलेटिन में खबरों का आगाज करेंगे फटाफट खबरों के साथ। कफ सिरप से मौत के मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई और सुप्रीम कोर्ट ने याचिका को खारिज किया। कफ सिरप से अब तक 27 बच्चों की मौत, मध्य प्रदेश में 24, राजस्थान में 3 बच्चों की जान गई। कोलकाता में कई जगहों पर ईडी ने की छापेमारी। ज्वेलरी कंपनी पर फर्जी कंपनी खोलकर कर्ज लेने का आरोप। ज्वेलरी कंपनी के अफसरों के घर पर छापे। सीए विशाल पटौदिया के घर पर ईडी की रेड। उपेंद्र कुशवाहा से मुलाकात के बाद निकले विनोद तावड़े। मुलाकात के बाद बोले विनोद तावड़े, सब ठीक ठाक है। चिराग पासवान के सवाल पर चुप्पी साधी। बिहार में पप्पू यादव के खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई। आचार संहिता के उल्लंघन का आरोप। पप्पू यादव पर पैसे बांटने का आरोप। बिहार में पहले चरण के चुनाव के लिए आज से नामांकन शुरू। पहले दिन किसी भी बड़े दल के नेताओं का नहीं होगा नामांकन। एनडीए में सीट बंटवारे पर सस्पेंस बरकरार। धर्मेंद्र प्रधान और नित्यानंद राय ने चिराग पासवान से मुलाकात की। कांग्रेस बोली बीजेपी के सहयोगियों के लिए खुले हैं महागठबंधन के द्वार। कांग्रेस आरजेडी के बीच सीट बंटवारे को लेकर फंसा पेच। कांग्रेस आरजेडी ने एक दूसरे की सीटों पर दावा ठोका। आज कांग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक। बिहार चुनाव के लिए आरजेडी उम्मीदवारों का ऐलान जल्द। पूर्व सीएम राबड़ी देवी के आवास पर आरजेडी संसदीय दल की बड़ी बैठक। मीटिंग में उम्मीदवारों पर लगाई जाएगी अंतिम मुहर। बिहार विधानसभा चुनाव से पहले जेडीयू को बड़ा झटका। सूत्रों के मुताबिक आरजेडी में शामिल हो सकते हैं संतोष कुशवाहा। धमदाहा से चुनाव लड़ने की संभावना। मुलायम सिंह यादव को याद करते हुए रामगोपाल यादव ने कहा कि उनका दायरा बहुत बड़ा था। उनके सामने दूसरी पार्टी के लोग भी काम के लिए आते थे, तब भी वे उन्हें निराश नहीं करते थे। आईपीएस वाई पूरन कुमार सुसाइड केस में बड़ा एक्शन। पत्नी की शिकायत पर डीजीपी, एसपी समेत 13 अफसरों पर एफआईआर। SC/ST एक्ट के तहत केस दर्ज। दिल्ली एनसीआर में पटाखा बैन पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई। पटाखों के निर्माण और बिक्री से जुड़े मामलों पर सुनवाई होगी। पटाखा कंपनियों ने दिवाली से पहले सुनवाई की मांग की थी। जम्मू कश्मीर के उधमपुर में टेरर ऑपरेशन। जैश के 3 आतंकवादियों के दिखने के बाद तलाशी अभियान। जम्मू कश्मीर के बारामूला में एनआईए की छापेमारी। खैतांगन इलाके में अहद तौहरकर के बेटे GH मोहम्मद तौहरकर के आवास पर रेड। अयोध्या के कलंदर इलाके में जोरदार धमाका। 5 लोगों की जान गई, कई जख्मी हुए। हादसे वाली जगह से बरामद हुआ कुकर और सिलेंडर। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने संज्ञान लिया। अयोध्या में विस्फोट के बाद लापता महिला की तलाश जारी। अयोध्या पुलिस, SDRF और फॉरेंसिक टीमें लगातार कर रही हैं जांच। महिला का नहीं मिला कोई भी सुराग। अयोध्या में दीपोत्सव 2025 की तैयारियां तेज। 19 अक्टूबर से अयोध्या में भव्य दीपोत्सव का आयोजन किया जाएगा। फिरोजाबाद के टुंडला में बड़ा हादसा। निर्माणाधीन रेलवे ओवरब्रिज का हिस्सा गिरा, कई मजदूर घायल हुए। झारखंड के जमशेदपुर में आदिवासी जन आक्रोश महारैली। कुर्मी समाज को ST में शामिल करने का विरोध। पूरे देश में उग्र आंदोलन की चेतावनी। यूपी के कौशाम्बी में पुलिस और बदमाश के बीच मुठभेड़। हत्या का आरोपी बलवीर घायल। 36 घंटे पहले की थी युवती की गला रेत कर हत्या। झारखंड के रांची में पुलिस की बदमाशों से मुठभेड़। 2 बदमाश घायल हो गए, पुलिस जांच में जुटी। अलीगढ़ में बीजेपी अल्पसंख्यक नेता पर एसिड अटैक। गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती। हमले के बाद आरोपी मौके से फरार। बिहार के आरा में इंस्टाग्राम पर गाली गलौज के बाद दोस्त ने दोस्त को मारी गोली। पीड़ित गंभीर रूप से घायल, अस्पताल में भर्ती। प्रेम प्रसंग से जुड़ा हुआ मामला। मध्य प्रदेश के राजगढ़ में महिला ने अपने पति को दी नई जिंदगी। बीमार पति को जान बचाने के लिए अपनी किडनी दान दी। दोनों किडनियां फेल हो गई थी पति की। उज्जैन में झाड़ फूक के नाम पर महिला से हैवानियत का मामला सामने आया। पहले जंजीरों से पीटा, फिर जलती हुई बाती हथेली पर जलाई। माथे पर गर्म सिक्का भी चिपकाया। बिहार के सुपौल में पिता की डांट से नाराज किशोरी मोबाइल टावर पर चढ़ी। पुलिस प्रशासन की सूझबूझ से सकुशल नीचे उतारा। मुंबई से सटे पालघर में ड्रग तस्करों के खिलाफ एक्शन। लाखों की ड्रग के साथ 2 लोग गिरफ्तार।
गुजरात के गांधीनगर में अवैध अतिक्रमण के खिलाफ अभियान, 186 अवैध निर्माणों पर बुलडोजर एक्शन, भारी संख्या में पुलिस मौके पर मौजूद। उत्तर प्रदेश के हापुड़ रेलवे स्टेशन पर मालगाड़ी का इंजन पटरी से उतरा, मरम्मत और बहाली का काम जारी, कई ट्रेनों का रूट बदला गया। डीएनडी फ्लाईओवर पर हादसा, रेलिंग से टकराकर कार दुर्घटनाग्रस्त हुई, घटना में किसी के भी हताहत होने की खबर नहीं। केदारनाथ में लगातार दूसरे दिन बर्फबारी, तापमान 0 से 5 डिग्री सेल्सियस नीचे पहुंचा। केरल के कन्नूर में केवी कॉम्प्लेक्स में लगी भीषण आग, कई दुकानें जलकर खाक, किसी के भी हताहत होने की खबर नहीं। हैदराबाद में स्कूल बस में लगी आग, सिकंदराबाद स्थित एसओसी सेंटर में बस में आग लगी, दमकल गाड़ियों ने आग पर काबू पाया, कोई भी हताहत नहीं हुआ। सीजेआई गवई पर हुए हमले को लेकर ग्वालियर में भीम आर्मी करेगी बड़ा आंदोलन, 15 अक्टूबर को बड़ा आंदोलन करने का ऐलान। आजादी के इतने साल बाद भी मध्य प्रदेश के बीजापुर जिले में नदी पार करके स्कूल जाने को मजबूर विद्यार्थी, और गंगालूर और कामका नगर नार में बीच नदी पार करके स्कूल जाने को छात्र मजबूर। यूपी के फर्रुखाबाद में प्राइवेट विमान हादसे से बाल बाल बचे भोपाल के उद्योगपति अजय अरोड़ा, 400 मीटर तक दौड़ने के बाद बेकाबू होकर झाड़ियों में जा घुसा विमान। छत्तीसगढ़ के कोरबा में मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय का बड़ा ऐलान, हाईटेक बस स्टैंड और औद्योगिक क्लस्टर की स्थापना समेत रेलवे परियोजनाओं को बढ़ावा देने का सीएम साय का ऐलान। भोपाल में एक होटल में हिंदू लड़की के साथ मुस्लिम युवक को बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने पकड़ा, पिपरिया से लेकर पहुंचा था भोपाल, दोनों को पुलिस के हवाले किया। मध्य प्रदेश के दमोह में पुलिस ने लाखों का अवैध पटाखा जब्त किया, रिहायशी इलाके में चल रही थी अवैध पटाखा फैक्ट्री मालिक गिरफ्तार, बिना लाइसेंस की चला रहा था पटाखा फैक्ट्री। मध्य प्रदेश के कवर्धा में भोरमदेव शुगर मिल के कर्मचारियों ने सरकार के खिलाफ खोला मोर्चा, शुरू की अनिश्चितकालीन हड़ताल, मांगे पूरी होने तक आंदोलन जारी रखने की चेतावनी। मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ में 4 साल की मासूम का अपहरण, खेत पर मूंगफली की फसल की कटाई करने परिजनों के साथ गई बच्ची, बड़ा गांव थाना क्षेत्र का पूरा मामला। मध्य प्रदेश में जानलेवा कफ सिरप से 24 से ज्यादा बच्चों की जान गई, जबलपुर में केमिस्ट एंड ड्रगिस्ट एसोसिएशन का बड़ा फैसला, दुकानों के बाहर चिपकाए जा रहे जागरूकता के पोस्टर, 2 वर्ष से कम आयु के बच्चों को नहीं दिए जाएंगे कफ सिरप। मध्य प्रदेश के खंडवा में बाल सुधार गृह में बाथरूम की दीवार तोड़कर भागे 6 नाबालिग कैदी, प्रशासन ने 2 कर्मचारियों को किया निलंबित, फरार नाबालिग कैदियों की तलाश में जुटी पुलिस। जांजगीर चांपा में 2 गुटों में खूनी संघर्ष, केस वापस लेने की बात पर चाकूबाजी, घायल आकाश और राकेश यादव अस्पताल में भर्ती, सिटी कोतवाली थाना में काउंटर केस दर्ज। मध्य प्रदेश में कफ सिरप के सेवन से बच्चों की मौत के बाद अलर्ट मोड पर स्वास्थ्य विभाग, मेडिकल स्टोरों पर औचक निरीक्षण शुरू, दवाओं के कई नमूने इकट्ठे किए गए। बिलासपुर जिले में खनिज विभाग की सख्ती से केस दर्ज किए गए, अवैध परिवहन मामले में 45 लाख राजस्व वसूली, वहीं अवैध भंडारण मामले को 37 लाख रुपए का राजस्व वसूला गया। कोरबा में हाथियों के झुंड ने ग्रामीणों पर हमला कर दिया, हमले में अर्धविक्षिप्त की मौत हो गई, भड़के ग्रामीणों ने हाथियों पर पथराव किया, तकरीबन 50 हाथियों का झुंड कई दिनों से इलाके में कर रहा है विचरण। ताजनगरी आगरा में दारू के पौवे को लेकर कहासुनी के बाद दोस्त ने ही दोस्त की जान ले ली और फावड़े से काटकर बेरहमी से हत्या कर दी, लहूलुहान हालत में मिला था शमशुद्दीन। नोएडा के चर्चित भूटानी बिल्डर के खिलाफ लगातार हो रहे नए खुलासे, 26 फ्लोर बनाने की अनुमति के बावजूद बना डाले 29 फ्लोर, टेरेस तक को सेल आउट कर दिया। नाबालिग दुष्कर्म पीड़िता आरोपी के साथ ही शादी करने की जिद पर अड़ी, आरोपियों ने नाबालिग का किडनैप करके दुष्कर्म किया था। ओस्लो में आज शांति के नोबेल पुरस्कार की होगी घोषणा, इस बार 338 उम्मीदवार हैं, जिनमें 244 लोग और 94 संगठन शामिल। अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप सबसे ज्यादा चर्चा में।
अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप कई बार कह चुके हैं कि उन्हें यह पुरस्कार मिलना चाहिए क्योंकि उन्होंने भारत, पाकिस्तान समेत 7 युद्ध रुकवाए हैं। एक्सपर्ट्स का कहना है कि उनकी जीत की संभावना कम है। अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में देर रात पाकिस्तानी सेना ने हवाई हमले किए। टीटीपी चीफ के ठिकानों को बनाया निशाना। पाकिस्तान के विदेश मंत्री की चेतावनी के बाद अटैक। पाकिस्तानी मीडिया के मुताबिक हवाई हमले में तहरीके तालिबान पाकिस्तान का प्रमुख मुफ्ती नूर वाली महसूद मारा गया। तालिबान सरकार बोली कि कोई नुकसान नहीं हुआ, सब कंट्रोल में। पाकिस्तान के इस्लामाबाद और रावलपिंडी में 3G 4G सेवाएं बंद, सुरक्षा कारणों से लिया गया फैसला। भूकंप से कांपी फिलीपींस की धरती। मिंडानाओ में महसूस किए गए भूकंप के झटके। रिएक्टर स्केल पर 7.2 रही भूकंप की तीव्रता। कहा सुनामी की चेतावनी जारी की गई। ऐश्वर्या और सलमान खान के रिश्ते पर बोले म्यूजिक डायरेक्टर इस्माइल दरबार। जब ऐश्वर्या और सलमान के झगड़े की खबरें सामने आई थी तो बहुत बुरा लगता था, दोनों में बहुत प्यार था। साउथ एक्टर थलापति विजय को बम से उड़ाने की धमकी मिली। कॉल करने वाले ने कहा कि एक्टर भविष्य में पब्लिक मीटिंग करेंगे तो बम से उड़ा दिया जाएगा। नंदिश सिंह संधू ने एक्ट्रेस कविता बनर्जी से सगाई की। सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर की। 2015 में रश्मि देसाई से हुआ था तलाक। धोखाधड़ी के मामले में शिल्पा शेट्टी को बॉम्बे हाई कोर्ट से झटका। विदेश जाने की इजाजत मांगी। कोर्ट ने कहा पहले 60 करोड़ जमा करो फिर विचार करेंगे। चहल की पूर्व पत्नी धनश्री बोली कि शादी के 2 महीने बाद किया था चीट। चहल ने चुप्पी तोड़कर कहा कि आज भी उनका घर मेरे नाम से चल रहा है, चीट करता तो इतना लंबा रिलेशन नहीं होता। तलाक की खबरों के बीच मिस्ट्री गर्ल संग दिखे नील भट्ट। पैपाराजी से बचते नजर आए एक्टर। 2021 में ऐश्वर्या शर्मा से की थी शादी। मशहूर बॉडी बिल्डर और अभिनेता वीरेंद्र धुमन की हार्ट अटैक से मौत। सलमान खान के साथ कर चुके हैं काम। 2009 में बने थे मिस्टर इंडिया। चलिए अन्य खबरों का रुख करते हैं। इस बीच बड़ी खबर निकलकर सामने